सेम आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, सम क्वेश्चंस आई विल डिस्कस एंड आफ्टर दैट पॉलिटिकल पार्टीज वी विल डिस्कस. क्लियर? राघव सदाना, कीप ए वीडियो ऑन. राघव सदाना कीप ए वीडियो ऑन बेटा. यस राघव सदाना, either be, keep your video off or otherwise if your video is on so I want just a student, not any kind of picture. Clear? So change your screen. Yes Raghav, keep your mic on. राघव कीप योर माइक ऑन बेटा. राघव साना चेंज योर स्क्रीन बेटा और कीप योर वीडियो ऑफ. Yes, students. Outcomes of democracy, like different kind of statements we will discuss. Like first statement is there is an overwhelming support for the idea of democracy all over the world. Here, the word overwhelming means support, a positive support. Again, I'm repeating the statement. There is an overwhelming support. Positive support for the idea of democracy all over the world. So here you will tell the features. Positive support statements mein likha hua, then you will tell its positive features. So statement ko read karke, then aapne jitne bhi merits hain wo democratic countries ke batane hain ki that in the coming or you can say in the coming years, most of the countries are turning democratic. Because of the positive response. तो positive response मतलब क्या features क्या इसके positive हैं वो हमने इसमें बताने हैं. Like that is people's own government. People are given freedom to choose their representatives. ठीक है. Then accommodate social diversity, dignity, self-respect, women, reservation, and suitable for all types of country. Then democracy has ability to generate its own support. And people have power to change the government in the next elections. So इस तरह से आपने अगर ये statement आती है तो आपने ऐसे इसके hints जो हैं इन hints के help से आपने positive सारा बताना. Next is the democracy seen to be good in principle but not in practice. How? Same. यानी कि principles इसके जो हैं अगर reading की बात की जाए theory की बात की जाए तो that is very good. What in practice, practical implementation जो है ठीक है that is not so good. इसमें itself that statement proves you have to explain the demerits. Like advantages नहीं बताने, इसमें आपने practical बताना है कि democratic countries में practical क्या देखा गया है. Like delay in decision making, तो इस तरह के points आपने सारे negative बताने. That political parties, no doubt political parties play dirty tricks in the countries. Like dynastic succession is there, and we can say that corruption is there, scams are there, red tapism, bureaucracy jo hai, then
majority sometimes overrule minority, like in Sri Lanka. And due to majority, due to multi-party system in some countries, government is not stable. तो ये सारी जितनी भी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन है हमने नेगेटिव सारा अपना बताना डीमेरिट्स बताने अगर ऐसे स्टेटमेंट्स आते हैं ठीक है देन नेक्स्ट इज हाउ यू कैन से दैट डेमोक्रेसी प्रोड्यूसेस अ लेस इफेक्टिव गवर्नमेंट डेमोक्रेसी प्रोड्यूसेस लेस इफेक्टिव स्टेटमेंट में ही आपसे पूछा गया हाउ तो आपने रीजन ही वो बताना है लेस इफेक्टिव सेम वही आ गया लेस इफेक्टिव का मतलब क्या होता है इफ वी विल कंपेयर डेमोक्रेटिक कंट्रीज टू नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज और डिक्टेटरशिप तो रेट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट दैट इज वेरी लो अनइक्वल गैप यू कैन से वाइड डिस्ट्रीब्यूशन वाइड गैप बिटवीन रिच एंड पुअर अल्ट्रा रिच पीपल एंजॉय मोर पावर मेनी पीपल दे आर लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन दे आर नॉट एंजॉइंग डाइंग ऑफ स्टारवेशन पॉवर्टी अनएम्प्लॉयमेंट ठीक है तो इवन पीपल इफ दे हैव गिवन freedom but many people they are illiterate government is not stable delay in decision making bills jo hai unme bahut time lag jata hai pass hone ko and sometimes decisions are not taken immediately so ye humne sara batana hai ki negative then next statement is democracy is based on the idea of deliberation and negotiation to ye positive hai democracy is based on the idea of deliberation and negotiation negotiation ka matlab kya hota hai नेगोशिएशन का मतलब होता है कि इसमें डेमोक्रेसी जो है उसमें नेगोशिएशन के ज्यादा चांसेस होते हैं नेगोशिएट करना क्या मतलब सपोज पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो लोगों से वोट मांगने के लिए आती हैं और प्रॉमिसेस करती हैं कि हम आपको ये देंगे हम आपको वो देंगे है ना 5 years में तो नेगोशिएट ही कर रहे हैं एक तरह से प्रोमिसेस कर रहे हैं और उनका मतलब है कि हम 5 years के लिए आपके साथ प्रोमिस कर रहे हैं कि वी विल प्रोवाइड दिस काइंड ऑफ फैसिलिटी सो चूज अस दैट इज नेगोशिएशन इसका मतलब है लोगों से पब्लिक ओपिनियन लोगों से उनकी जो राय है वो पूछी जा रही ठीक है इसका मतलब लोगों की इम्पोर्टेंस है ने? इसका मतलब ये भी हम कह सकते हैं कि ऐसी कंट्रीज जहाँ पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वहां पे लोगों की पब्लिक ओपिनियन को रिस्पेक्ट की जाती है क्योंकि अल्टीमेटली पोलिटिकल पार्टीज या लीडर्स को पता है कि अगर वो लोगों के लिए आंसरेबल या रिस्पॉन्सिबल या लेजिटिमेट नहीं होंगे देन दे कैन बी रिप्लेस बाई एनी अदर लीडर और एनी अदर पार्टी ठीक है डिसीजन मेकिंग पावर फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो किसके हाथ में है इन द हैंड्स ऑफ द पीपल दे हैव द पावर टू चेंज द रूलर्स इन द नेक्स्ट इलेक्शंस तो इसका मतलब क्या है ये अपने सारे पॉजिटिव मतलब आपने दो तरह के आंसर्स प्रिपेयर करो एक में सारे पॉजिटिव बताने एक में नेगेटिव स्टेटमेंट को रीड करके आपको समझ में आना चाहिए कि हमने इसमें पॉजिटिव बताना या नेगेटिव बताना ठीक है देन सेम आर डेमोक्रेसीज बेस्ड ऑन पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक inequalities are democracies based on political and economic inequalities so yes aapne batana hai isme ki kaun kaun si political aur economic inequalities hoti democratic form of government kaun kaun si hoti hai poverty unemployment gender discrimination theek hai no doubt government is making rules but still you can say no doubt political rights have been given to all but still people are illiterate they don't know how to use the power of vote ठीक है इन इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज वही आपने बता देना अनइक्वल गैप डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ अल्ट्रा रिच पीपल सोसाइटी जो है दे आर एंजॉयिंग मोर पावर्स बिलो पॉवर्टी लाइन पीपल दे आर लिविंग एंड दे आर डाइंग स्टारवेशन दे आर नॉट गेटिंग फैसिलिटीज बाय द गवर्नमेंट एंड गवर्नमेंट जो है वो रिच पीपल की तरफ ज्यादा ध्यान देती है एज कम्पेयर टू पुअर ये इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज जो है वो मेन देखी जाती है डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ठीक है देन द इकोनॉमिक ग्रोथ रेट इन डिक्टेटरशिप इज बेटर then that in democratic इसका मतलब इसमें स्टेट पे आपसे पूछा गया है कि इकोनॉमिक ग्रोथ रेट जो है वो डिक्टेटरशिप कंट्रीज में ज्यादा होती है दुबई जैसी कंट्रीज में ज्यादा है एज कम्पेयर टू डेमोक्रेसी इसमें हमने वही जेन्युइन रीजन देने हैं कि येस वी कैन सी दैट इन इंडिया और इन मैनी डेमोक्रेटिक कंट्रीज रेट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट और ग्रोथ रेट इज वेरी लो एज कम्पेयर टू डेमोक्रेटिक कंट्रीज बिकॉज इसमें हमने बताना है क्योंकि जो डिक्टेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है वहां पे एक पावर जो है वो एक पर्सन या ग्रुप के हाथ में होती है रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत रिजिड होते हैं सिटीजंस जो रूल्स एंड रेगुलेशंस को ब्रेक करते हैं उनको सिवियरली पनिश किया जाता है ठीक है और ऐसी कंट्री में जो मेन जिसमें कहते हैं डेमोक्रेटिक कंट्रीज में क्या होता है गवर्नमेंट चेंज होती रहती है इसलिए वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होते लेकिन डिक्टेटर में गवर्नमेंट चेंज नहीं होती वो ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं उनको पता होता है कि हमने ही कंट्री को डेवलप करना तो इसीलिए वो सारे रिसोर्सेज के द्वारा क्योंकि तो उनका मेन मोटिव होता है प्रॉफिट ठीक है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में गवर्नमेंट का मोटिव प्रॉफिट नहीं होता सोशल वेलफेयर भी होता है
लेकिन डिक्टेटरशिप कंट्रीज में जितना डेवलपमेंट ज्यादा होगी उतना ही उनका प्रॉफिट ज्यादा होगा, इसीलिए वो ज्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर स्ट्रेस देते हैं। ठीक है, तो ये भी कुछ रीजंस हैं कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में रूलर्स को पावर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, फैसिलिटीज, सोशल वेलफेयर, वीकर सेक्शंस को भी देखना पड़ता, लेकिन डिक्टेटरशिप जैसी कंट्रीज में वो लोग इग्नोर कर देते हैं उनका मेन प्रायोरिटी क्या होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड प्रॉफिट, इसलिए वो उसके ऊपर ज्यादा स्ट्रेस देते हैं। ठीक है, तो देखा जाए हर कंट्री में किसी ना किसी तरह से फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कोई भी हो उसके एडवांटेजेस या डिसएडवांटेजेस ज्यादा होते हैं, कईयों के एडवांटेजेस ज्यादा होते हैं, कईयों के डिसएडवांटेजेस ज्यादा होते हैं। जर्मनी जैसी कंट्री में अगर डिक्टेटरशिप थी तो वहां पे कुछ एडवांटेजेस भी थी और कुछ डिसएडवांटेजेस भी थी। इंडिया जैसी कंट्री में अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो यहाँ पे एडवांटेजेस भी ज्यादा है और डिसएडवांटेजेस भी है। तो हम ये कह सकते हैं जैसे पार्टी सिस्टम कोई भी सक्सेसफुल कहीं भी नहीं होता 100%, जैसे वन पार्टी सिस्टम है, टू पार्टी सिस्टम है, मल्टी पार्टी सिस्टम है, ऐसे ही फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें तो भी 100% सक्सेसफुल नहीं है। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि यस, डेमोक्रेसी इज बेटर देन इट्स अल्टरनेट। अगर हमसे ये पूछा जाता है बेटर, तो हमें डेमोक्रेसी के वो फीचर्स बताने हैं जो डेमोक्रेसी को डिक्टेटरशिप और मोनार्की से बेटर बनाते हैं, साथ साथ हम कंपेयर करते जाएंगे। अगर हमसे डायरेक्टली पूछा गया है कि वाई डेमोक्रेसी इज यू कैन से नॉट सक्सीडिंग इन रिड्यूसिंग इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज, तो स्ट्रेट वे फिर हमने नेगेटिव पॉइंट्स इसमें बताने। ठीक है, देन आई हैव आल्सो डिस्कस विद यू डेमोक्रेसी हैज टू पास टेस्ट एंड देन दे हैव टू क्लियर अनदर टेस्ट। ठीक है, डिसीजन मेकिंग इज बेस्ड ऑन नॉर्म्स एंड प्रोसीजर। तो ये सारा जो है, लाइक वन मोर स्टेटमेंट इज देयर, हाउ यू कैन से दैट डेमोक्रेसी, इन डेमोक्रेसी एबिलिटी टू जनरेट इट्स ओन सपोर्ट इज इटसेल्फ एन आउटकम दैट कांट बी इग्नोर्ड। अगेन आई एम रिपीटिंग, ये स्टेटमेंट देखो दैट हैज बीन टेकन फ्रॉम योर रिवीजन टेस्ट। इन डेमोक्रेसी एबिलिटी टू जनरेट इट्स ओन सपोर्ट इज इटसेल्फ एन आउटकम दैट कांट बी इग्नोर्ड। ये पॉजिटिव है, यानी कि डेमोक्रेसी जो है वो ऑटोमेटिकली अपने आप में ही सपोर्टिव है। सपोर्टिव का मतलब क्या होती है, ये सपोर्ट करती है लोगों को। अगेन आई एम रिपीटिंग द स्टेटमेंट, इन डेमोक्रेसी एबिलिटी टू जनरेट इट्स ओन सपोर्ट इज इटसेल्फ एन आउटकम। आउटकम का मतलब होता है रिजल्ट दैट कांट बी इग्नोर। ठीक है, तो ये जो स्टेटमेंट है इसमें आपने पॉजिटिव बताना है। पॉजिटिव का मतलब क्या बताना, सेम कि डेमोक्रेसी क्या है, दैट इज अकाउंटेबल, लेजिटिमेट एंड रिस्पॉन्सिव। हम उन्हीं पॉइंट्स को ही इसमें पॉजिटिव बताएंगे कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में एबिलिटी क्या होती है गवर्नमेंट में, दैट डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो लोगों के हाथ में है, तो दैट इज बेस्ड ऑन द रूल्स एंड रेगुलेशंस रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। तो गवर्नमेंट आती जाती रहती है लेकिन वो वही काम करती है जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा होता है। इसका मतलब क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नमेंट को कंट्रोल करता है, चेक करता है, और अगर गवर्नमेंट कोई भी काम कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट के पावर क्या पास क्या है, जुडिशियल रिव्यू। सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है, जुडिशियल रिव्यू की पावर यूज करके गवर्नमेंट को अपने लॉज को वापस रिपील करना या फिर उनको चेंज करने के लिए भी कह सकता है। देन एवरी सिटीजन हैज राइट टू एग्जामिन प्रोसेस ऑफ डिसीजन मेकिंग, ट्रांसपेरेंसी। सेकंड क्या आ गया, ट्रांसपेरेंसी, राइट टू इंफॉर्मेशन। सिर्फ डेमोक्रेसी गवर्नमेंट ऐसी है जहां पे सिटीजंस को राइट दिया गया है, राइट टू गेट इन्फॉर्मेशन, ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी का मतलब क्या होता है, रिगार्डिंग एनी डिपार्टमेंट वी कैन गेट इन्फॉर्मेशन। देन थर्ड इज डेमोक्रेसी इज अकाउंटेबल, लेजिटिमेट एंड रिस्पॉन्सिव। ये सारा आपने एक्सप्लेन कर देना है कि आंसरेबल है, रिस्पॉन्डिव टू द नीड्स ऑफ द सोसाइटी है, एंड लेजिटिमेट का मतलब क्या होता है, दे वर्क अकॉर्डिंग टू द रूल्स एंड रेगुलेशंस गाइडलाइंस गिवन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। देन डेमोक्रेसी प्रोवाइड सिटीजंस डिग्निटी एंड सेल्फ रिस्पेक्ट। सिटीजंस को डिग्निटी देती है, सेल्फ रिस्पेक्ट देती है, वुमेन को इक्वालिटी देती है। ठीक है, तो ये भी पॉजिटिव सारा आ गया, राइट टू इन्फॉर्मेशन देती है, पॉलिटिकल राइट्स देती है, वोटिंग राइट्स देती है। देन इन डेमोक्रेसी पीपल दे हैव पावर टू चेंज द गवर्नमेंट इन द एंड। अगर लोगों को लगता है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट सक्सेसफुल नहीं हो रही है तो नेक्स्ट इलेक्शंस में दे कैन चेंज। तो ये सारा जो है, अगेन आई एम रिपीटिंग द स्टेटमेंट, डेमोक्रेसी एबिलिटी टू जनरेट इट्स ओन सपोर्ट इज इटसेल्फ एन आउटकम दैट कांट बी इग्नोर। इसका मतलब क्या है कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो सपोर्टिव है, वो ज्यादा सपोर्टिव है। ठीक है, इसका रिजल्ट ज्यादा सपोर्टिव है एंड इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। तो ये हमने सारे इसके पॉजिटिव पॉइंट्स बताए। क्लियर, एनी डाउट बेटा? सो गो थ्रू द सैंपल पेपर प्रॉपरली। तो आई हैव डिस्कस सम क्वेश्चंस फ्रॉम दैट सैंपल पेपर रिगार्डिंग दिस चैप्टर। एनी डाउट?
If doubt is there, then you can ask or read the chapter thoroughly. And if any doubt is there regarding any statement and you are not able to understand whether it is positive or negative, then note down the statement and ask questions according to that. Clear? After that, next I'm going to start chapter political parties. Some statement based questions may be there from political parties. Clear? When you will start the chapter, political parties ka jo chapter hai, when you will start, the meaning should be clear to you. ठीक है, meaning of political parties, why do we need? ठीक है, हमें political parties की जरूरत क्यों होती है? Reason. तो political parties अगर नहीं होंगी तो nobody will lead us. कोई हमें lead नहीं करेगा, है ना? तो इसके जो कुछ points हैं, like meaning should be clear to you, need features, characteristics that I have explained all, components, three components are there. ठीक है, main three components होते हैं हर political party के, leader, इसके members और followers. ठीक है, then functions and types of a party system, then challenges and problems, how parties should be reformed, parties ke jo problems hain unko kaise reform kiya jaye. Theek hai, to that we will discuss. Theek hai, first of all meaning, political parties are a group of people that contest elections and form government. Theek hai, and make the laws for the country and formulate the policies. If political party is not in majority, then they play the role of opposition also. That is a main meaning of the political party. Then there is a components. Components mein aapne proper explain karna hai. Leaders, members and the followers. Theek hai? Three components are there. Then why do we need political parties? Hume inki zarurat kyun hai political parties ki? For making policies. Political party ikatthe milkar policies banate hai country ke liye. तो अगर पॉलिटिकल पार्टीज नहीं होंगी तो कोई यूनिफॉर्म एक लेवल के ऊपर जो पॉलिसीज नहीं बन पाएंगी. ठीक है, देन वी नीड पॉलिटिकल पार्टीज टू रिप्रेजेंट आवरसेल्फ. अब हमें अपने रिप्रेजेंटेटिव चाहिए जो हमारे बिहाफ पे पॉलिसीज बना सके. ठीक है, देन वी नीड पॉलिटिकल पार्टीज फॉर द लार्ज स्केल सोसाइटी लाइक इंडिया. मैनी कम्युनिटीज आर लिविंग टूगेदर, रिलीजियस डाइवर्सिटीज देयर, जोग्राफिकल डाइवर्सिटीज देयर, लैंग्वेजेस, लिंग्विस्टिक स्टेट्स, total languages are different, so it is not possible that each and every person can go to straightway to Lok Sabha. So for a group ka matlab hota hai ek religious group ko ek person represent kar sakta hai, ek state ko ek person represent kar sakta hai, aur wo person unke behalf pe jo bhi unki needs hain, aspirations hain, wo aage convey kar sakta hai. So isliye we need political parties to convey our problems and to solve our problems and to make the society more representative and make the government more answerable. To gather public opinion, we need political parties to collect public opinion, public awareness, ability to understand what is good, what is bad for them. So sometimes if ruling party is turning into dictatorship, then opposition may ask questions. एंड इस तरह से जब ऑपोजिशन का उनके ऊपर प्रेशर होता है तो रूलिंग पार्टी को ये डर होता है कि लोग उनको देख रहे हैं लोकसभा की डायरेक्ट टेलीकास्ट में, और इस तरह से रूलिंग पार्टी जो है वो बेस्ट करती है लोगों के लिए. और दोनों मिलकर, मतलब ऑपोजिशन और रूलिंग पार्टी मिलकर, दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज है, दोनों मिलकर जो है वो लोगों को सेटिस्फाई करते. सो दिस इज द, यू कैन से, इम्पोर्टेंस और नीड ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज. देन अदर देन दिस वी विल डिस्कस द फंक्शंस. But before that, whole of the chapter, the summary of the chapter is like you should know the meaning, then functions, then इसके बाद इनके types जो है, national party जो है या state party जो होती है, ये आपको clear होना चाहिए. ठीक है, then statement based questions जो है आपके, statement based questions आपको, ideologies, national party की ideologies आनी चाहिए. ठीक है, अच्छा इसमें हमने किया था seven parties अभी तक हमने की हैं. फर्स्ट इज INC, सेकेंड इज BJP, थर्ड इज बहुजन समाज पार्टी BSP, फोर्थ CPIM, देन CPI, देन NCP, देन ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, वी हैव डिस्कस्ड. नाउ देयर इज एट्थ पार्टी आल्सो. एट्थ पार्टी जो है, ये एट्थ पार्टी को स्टेटस जो है वो मिला था 7 June 2019. And the name of this party is NPP. Full form is National People's Party. Full form of this party is National People's Party.
नेशनल पीपल्स पार्टी, ये पार्टी जो है इसकी फाउंडेशन, जो फाउंडेशन है वो याद रखनी है, बाय पी ए संगमा, पी ए संगमा, नेम याद रखना है इनका, दिस पार्टी फाउंडेड बाय पी ए संगमा, ठीक है। अर्लियर ही वॉज अ पार्ट ऑफ एनसीपी, यानी कि पी ए संगमा पहले एनसीपी में थे, बट देर वॉज अ काइंड ऑफ रिफ्ट और डिस्प्यूट्स बिटवीन देम, सो ये एनसीपी से अलग हो गए एंड ही फॉर्म हिज इंडिविजुअल पार्टी। कब बनाई थी ये पार्टी इन्होंने? जुलाई 2012 बनी थी, 2012 में, लेकिन नेशनल पार्टी का स्टेटस कब मिला? 2019 में, ठीक है। और इट इज द फर्स्ट पॉलिटिकल पार्टी फ्रॉम द नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया, ये नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया को रिप्रेजेंट करती है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो है उनको रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। एंड इनका जो इलेक्शन सिंबल है दैट इज बुक, इलेक्शन सिंबल बुक, क्लियर। सो दिस मच इंफॉर्मेशन यू हैव टू लर्न अबाउट द नेशनल पार्टीज, टोटल 8 पार्टीज हैं, एंड नेशनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज की रिकॉग्निशन जो है वो कौन देता है? इलेक्शन कमीशन। हर एक पार्टी को सिंबल्स दिए जाते हैं और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को भी सिंबल दिए जाते हैं, दी सिंबल्स आर अलॉटेड टू देम बाय द इलेक्शन कमीशन, एंड दिस पार्टी एनपीपी नेशनल पीपल्स पार्टी बनी थी जुलाई 2012 में, लेकिन इसको नेशनल स्टेटस कब मिला? 7 जून 2019, ठीक है। बुक है इसका सिंबल पी ए संगमा, फाउंडेड बाय पी ए संगमा, ठीक है, और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को रिप्रेजेंट करती है, और इसकी करंट जो पोजीशन 2019 ये आपने फाइंड आउट करनी, ट्राई टू फाइंड आउट हाउ मेनी सीट्स दिस पार्टी वन इन द इलेक्शंस, और कितनी स्टेट्स में लोग, यानी कि अगर 4 से कम है तो कितनी स्टेट्स में, यानी कि कितनी विधानसभा असेंबली इलेक्शंस में इस पार्टी को जो है वो रिकॉग्निशन मिली हो, तो दिस यू हैव टू फाइंड कि ये जो पार्टी बनी 8th पार्टी, इसका जो लास्ट लोकसभा रिजल्ट क्या था, रिजल्ट का मतलब क्या होता है, कितनी सीट्स इनको मिली, दैट यू हैव टू फाइंड, क्लियर। नाउ नेक्स्ट आफ्टर दैट सम ऑफ द स्टेटमेंट्स, ये स्टेटमेंट्स जो है वो कई बार आपको डायरेक्ट जो है वो क्वेश्चंस मतलब नहीं आ सकते, आपको इनडायरेक्ट स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं इनके ऊपर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसमें आपने सबसे पहले ट्राई टू वेट फॉर 1 मिनट, लाइक पोलिटिकल पार्टीज आर नेसेसरी कंडीशन फॉर डेमोक्रेसी, एनालाइज द स्टेटमेंट विद एग्जाम्पल, तो पोलिटिकल पार्टीज आर नेसेसरी कंडीशन फॉर डेमोक्रेसी, इसका मतलब क्या है, इसकी नीड एंड इम्पोर्टेंस पूछी गई। तो वेन एवर दीज क्वेश्चन लाइक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन विल कम, फर्स्ट ऑफ ऑल क्लियर द मीनिंग ऑफ पोलिटिकल पार्टी, स्टेट वे उसका मीनिंग बताओ, कॉम्पोनेंट्स बता दो, देन फिर बताओ उसकी नीड एंड इम्पोर्टेंस, कि पोलिटिकल पार्टीज की किसी भी कंट्री में नेसेसिटी, डेमोक्रेटिक कंट्री में इसकी नेसेसिटी क्यों है, वो सारे अपने पॉइंट्स बताने हैं जो हमने डिस्कस किए हैं, नीड एंड इम्पोर्टेंस। अगेन सेकंड, पॉलिटिकल पार्टीज प्ले अ मेजर रोल इन डेमोक्रेसी, एक्सप्लेन 5 पॉइंट जस्टिफाई द स्टेटमेंट, सेम वही है, पॉलिटिकल पार्टीज प्ले अ मेजर रोल, इम्पोर्टेंस मीन्स अपने इसमें इम्पोर्टेंस बतानी। देन नेक्स्ट इज What is the need of the political party? How would its absence affect any country? Same वही आ गया कि जैसे इसकी क्या है, इसकी importance क्या है, its absence, अगर political parties नहीं होंगी तो क्या होगा, तो वही चीज आ गई, आपने need और importance बतानी है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं statements based questions जब आपको आते हैं तो आपने उसको clarify करना है कि उसमें hidden, hidden का मतलब क्या होता है, कई बार itself, its स्टेटमेंट इज नॉट डायरेक्ट, बट आपको फाइंड आउट करना है कि आपने इसमें बताना क्या है, ठीक है। तो अच्छा, इससे पहले हम डिस्कस करते हैं चैप्टर के बारे में, चैप्टर में हमने जो मेन किया है फंक्शंस, पॉलिटिकल पार्टीज के फंक्शंस, कोई भी फंक्शन आपको स्टेटमेंट बेस्ड जो है वो आ सकता है, लाइक पार्टीज के फंक्शंस क्या है, कंटेस्ट इलेक्शंस, इलेक्शंस कंटेस्ट करती हैं, पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स, मेजर पॉलिसीज एंड प्रोग्राम बनाती हैं, इसमें एक टर्म है आपको पार्टीसन टर्म क्लियर होनी चाहिए, पार्टीसन का मतलब क्या होता है, पर्सन हु इज स्ट्रॉन्गली कमिटेड टू हिज और हर पार्टी,
यानी कि कुछ पर्सन ऐसे होते हैं जो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए इतने ज्यादा कमिटेड होते हैं कि उस पार्टी में सही और गलत डिसीजन लेने का जो एक होता ना आइडियोलॉजी या एक एबिलिटी, वो उनमें नहीं होती। उनको हर जो है वो लीडर जो कहता है उनको फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि वो अपनी पार्टी को चेंज नहीं कर सकते। उनमें ये गट्स नहीं होते कि पार्टी को चेंज करके किसी और पार्टी में चले जाए। तो ऐसे पर्सन कौन होते हैं? पार्टीसन। पार्टीसन का मतलब क्या होता है? स्ट्रांगली कमिटेड टू वन पार्टी। और उनमें किसी डिसीजन को हाँ या ना कहने की या स्ट्रेट वे मना करने की जिसमें कहते हैं एबिलिटी नहीं होती, क्योंकि वो शुरू से उस पार्टी के कमिटेड होते हैं। ठीक है, देन नेक्स्ट फंक्शन इज मेकिंग लॉज। पॉलिटिकल पार्टी जब गवर्नमेंट बनाती है, पॉलिटिकल पार्टीज मेजॉरिटी गवर्नमेंट बनाती है, रूलिंग पार्टी बन जाती है, तब वो कंट्री के लिए, गवर्नमेंट के लिए जो है वो लॉ बनाती है लोगों के लिए। देन रन गवर्नमेंट। रन गवर्नमेंट का मतलब होता है पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो इन्हीं में से मिनिस्टर्स बनते हैं, फिर ये मिनिस्टर्स अपने अपने डिपार्टमेंट के इंडिपेंडेंट हेड होते हैं, अपने डिपार्टमेंट के रिलेटेड पॉलिसीज बनाते हैं ये। ठीक है, देन इसके बाद रोल ऑफ अपोजिशन। अगर एक तरफ पॉलिटिकल पार्टी मेजॉरिटी बन जाती है, दूसरी तरफ पॉलिटिकल पार्टीज ऑपोजिशन बन जाती है, वो क्या करती है? दे कीप ऑन आस्किंग क्वेश्चंस फ्रॉम द मिनिस्टर्स बाय क्वेश्चन आर। एंड कई बार वो क्या करती है, अगर उनको मेजॉरिटी पार्टी से सेटिस्फाई नहीं होती है, तो कई बार वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पास करके वो किसी मिनिस्टर को रिजाइन करने के लिए भी कह सकती है। तो ये भी पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबर्स ही होते हैं। ठीक है, देन शेप पब्लिक ओपिनियन, पब्लिक अवेयरनेस, एबिलिटी टू अंडरस्टैंड द लेटेस्ट कंसेप्ट, कंट्री में कुछ क्या हो रहा है, लेटेस्ट इशूज, करंट इशूज। ये लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता, तो पॉलिटिकल पार्टीज इन इश्यूज की तरफ लोगों का ध्यान दिलाती हैं ताकि लोगों को अपने बारे में पता हो। ठीक है, तो पब्लिक ओपिनियन, पब्लिक अवेयरनेस या लोगों की पार्टिसिपेशन करने में पॉलिटिकल पार्टीज का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। असेस टू गवर्नमेंट मशीनरी एंड वेलफेयर स्कीम्स। कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट का ध्यान किसी पर्टिकुलर सेक्शन की तरफ नहीं होता, तो पॉलिटिकल पार्टीज जो है या ऑपोजिशन है या मेंबर जो है उनका ध्यान उन पर्टिकुलर सेक्शन की तरफ या कुछ पर्टिकुलर ग्रुप्स की तरफ या पर्टिकुलर एरियाज की तरफ जो है ध्यान दिलाते हैं। सोसाइटी में या कंट्री में अगर कहीं पे ब्रिजेस की जरूरत है, रेलवे ट्रैक्स की जरूरत है, या फिर ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटीज की जरूरत है, तो इन जरूरतों की तरफ, सोशल वेलफेयर की तरफ उनका ध्यान दिलाते हैं गवर्नमेंट मशीनरी, ट्रांसपेरेंसी डिपार्टमेंट। ठीक है, और किसी भी तरह से कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो लोग ले सकते हैं, दे आर फ्री। And finally, we can say that people, final power lies in the hands of people. They can change the government. ठीक है, इसके बाद how many parties we should have? यानी कि parties की बात करें तो हमारी country में कितनी तरह की parties हैं? Parties अलग, party system अलग है ना? Party है तो उसको हम two parts में divide करेंगे, national party and state party. अगर party system है तो उसको हम three parts में divide करेंगे, one party system, two party system and multi party system. पार्टीज की बात करें तो नेशनल पार्टी, नेशनल पार्टी बनने के लिए तीन मेन जो है कंडीशन जरूरी है। नंबर वन, 6% वोट्स ऑफ द टोटल जितने भी वोट्स पड़े हैं लोकसभा, यानी कि पूरी कंट्री में जब लोकसभा के इलेक्शंस होते हैं तो जितने भी वोट्स लोगों ने दिए उनका 6% अगर एक पार्टी के फेवर में गया है तो वो पार्टी जो है नेशनल पार्टी बन सकती है। नंबर टू, एटलीस्ट दे शुड वन एटलीस्ट 4 seats, यानी कि 4 MP वही पार्टी नेशनल पार्टी बन सकती है जिसके एटलीस्ट 4 MPs जो हैं वो जीते हुए। या फिर इन दोनों में से अगर ये कंडीशन, दोनों में से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, फिर आती तीसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन का मतलब क्या होता है? वही पार्टी नेशनल पार्टी बन सकती है जिस पार्टी के एटलीस्ट टोटल स्टेट्स में से 4 states में MLAs होने चाहिए, यानी कि उसका होल्ड 4 states में होना चाहिए असेंबली इलेक्शन में। ठीक है, तो ये नंबर फिक्स नहीं है, लेकिन उनके MLAs एटलीस्ट 4 states में होने चाहिए, तो दैट इज दैट पार्टी कैन बी कॉल्ड नेशनल पार्टी, जैसे INC एंड BJP। दूसरी तरफ स्टेट पार्टी, स्टेट पार्टी बनने के लिए क्या होती है? रिकॉग्निशन इलेक्शन कमीशन देता है, लेकिन उसी पार्टी को स्टेट पार्टी माना जाता है जिस पार्टी को टोटल 6% ऑफ द टोटल वोट्स इन स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, जो विधानसभा के इलेक्शन होते हैं उसमें, या तो जितने भी वोट्स पड़े हैं उसका 6% जो है वो उनको मिले। नंबर टू, या फिर इसमें मतलब मेन जो है वो देखा जाता है कि MLAs कितने होने चाहिए। ठीक है, एक वही पार्टी स्टेट पार्टी बन सकती है जो एटलीस्ट टू MLAs होने चाहिए। ठीक है, 2 MLAs, उधर है 4 MPs, इधर है 2 MLAs। एक पार्टी वही नेशनल पार्टी बन सकती है जिसके 2 MLAs चुने जाए, यानी कि 2 seats जो है इस पार्टी की फेवर में। देन थर्ड, अगर ये दोनों में से ये पॉसिबल नहीं होता, सपोज अगर
मतलब वो पार्टी जो है वो 6% वोट्स भी नहीं है, तो थर्ड कंडीशन यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगी क्योंकि वो सिर्फ नेशनल पार्टी के ही केसेस में होता है। दोनों में से कोई एक होना चाहिए, दोनों कंडीशंस अगर नहीं है तो वो स्टेट पार्टी नहीं बन सकती। थर्ड तो कंडीशन हो ही नहीं सकती क्योंकि उसमें तो हम चार स्टेट्स कहते हैं लेकिन इसमें तो हम स्टेट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका क्राइटीरिया। इसके बाद इसके डिफरेंसेस आ सकते हैं इनका एजेंडा। नेशनल पार्टी का एजेंडा होता है होल कंट्री सोशल वेलफेयर, स्टेट पार्टी का एजेंडा होता है स्टेट की वेलफेयर और स्टेट के इश्यूज। नेशनल पार्टी जो होती है वो पूरी कंट्री यानी कि सभी स्टेट्स को लीड करती है। स्टेट पार्टी किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में लीड करती है, शिवसेना इन महाराष्ट्र, अकाली दल इन पंजाब, ठीक है। तो ये डिफरेंसेस भी आपने साथ साथ करने हैं। इसके बाद पार्टी सिस्टम, वन पार्टी सिस्टम जहाँ पे सिर्फ एक ही पार्टी का होल्ड होता है, नो डाउट ऑल द पार्टीज आर देयर बट दे नेवर मैनेज टू विन द इलेक्शन, जैसे चाइना। टू पार्टी सिस्टम क्या होता है, जिसमें सिर्फ दो पार्टीज होती हैं और अदर पार्टीज आर देयर बट इलेक्शंस जो है वो हमेशा या तो एक पार्टी जीती है या दूसरी पार्टी जीती है। मल्टी पार्टी सिस्टम लाइक इन इंडिया, मैनी पार्टीज आर देयर। सो बट द टाइम इज ओवर, आई एम गोइंग टू एंड। इफ एनी